840 बोतल कफ सिरप जबत भद्रक वासुदेवपुर बजार 840 बोतल कफ सिरप को जबत करा जायछि। ड्रग स्क्वाड और पुलिस रो टीम मिलित चढ़ाऊ करी एते परिमाण कफ सिरप को जबत करछि। मामला रे जण को गिरफ्त करा जायछि। 7टी पेटी रे एई 840 बोतल कफ सिरप को रखा जायतिला। स्थानीय एक औषध दुकान रु ये सब कफ सिरप को जबत करा जायछि। दुकान रे बेआईन भाबे ए कफ सिरप बिक्री हेउतिला। जबत कफ सिरप रा अनुमानिक मूल्य 1.5 लाख रु अधिक हेबो बोली कहिछि अबकारी विभाग। गोटे रूम रु मेडिसिन स्पेसाइड्स रूम रो 7 गोटा कफ सिरप पेटी रे कफ सिरप जबत करा है। गोटे पेटी रे 120 पीस टोटाल 840 पीस आम जबत कर। सुरजित विश्वाल आम प्रतिनिधि आम सहित जोड़ी होती। सुरजित अनेक समय देखा मिलूँ कि कफ सिरप को बैन करा जाउछि, जहाको लोके अल्कोहल बदल व्यवहार कर। 840 बोतल कफ सिरप को जबत करा जायछि एवं डॉग स्क्वाड और पुलिस टीम मिलित चढ़ाऊ रे ये सफलता मिली। जाना चाहिए से अधिक सूचना कौन गिरफ्तारी किसी होइछि कि हाँ निश्चय देखो वासुदेवपुर अंचल विभिन्न मेडिसिन दुकान जो रही जो निशायुक्त जो कफ सिरप जगह सरकार पक्ष बैन कर चोरारे जो जो निशा व्यक्ति निशा सेवन कर चढ़ा दर बिक्री कर विभिन्न समय अभियोग आसाला जहाँ जो विषय सूत्र खबर पाई भद्रक जो ड्रग स्क्वाड वासुदेवपुर पुलिस और वासुदेवपुर अबकारी विभाग मिलित चढ़ाऊ करते जो हाईस्कूल मेडिसिन दुकान चढ़ा करते मेडिसिन दुकान रूम 7 पेटी जो कफ सिरप देखा पाई जो 840 बोतल था जहाँ अनुमान मूल्य 1.5 लाख ऊर्ध्व बोली जहाँ वासुदेवपुर अबकारी विभाग सूचना देते। बहुत बहुत धन्यवाद आपको तमाम सूचना पर। सुरजित आम प्रतिनिधि अधिक सूचना देते रस्कड पुलिस मिलित टीम चढ़ाऊ करी व्यक्ति जन को गिरफ्त कर 840 बोतल कफ सिरप आप देखिपुं जहाँ को जबत करा जायछि। एक कार्टून रे ए सब को रखा जायतिला एवं एते परिमाण कफ सिरप जबत हेबा परे जण को तो गिरफ्त करा जायछि और से नै तनाघना भी करा जायछि। DSG चाहता है चलो कुछ ऐसा करेंगे, देश की शान है हम सरदार रहेंगे, सरदार रहेंगे। DSG गुरुकुल गोठपाटଣା भुवनेश्वर।